योग आयुर्वेद में आपका पुनः स्वागत करता हूं एक नई वनस्पतीय जानकारी के साथ। तो दोस्तों, आप इस वृक्ष को पहचान लें। इस वृक्ष का उपयोग करके आप बहुत सारी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। तो इस वृक्ष के बारे में आज हम आपको बताते हैं। इसको हम संस्कृत में कुंभी, गिरिकर्णिका, कालंदी, भद्रदुलनी, हिंदी में कुंभी, कुंभिका, बकव, बंगाली में कुंभिका, बम्बई में कुप्प, गुजराती में कुंभी, मराठी में कुमसल और इसका बॉटेनिकल नाम कैरिया अर्बोरिया है। ये एक मध्यम श्रेणी का वृक्ष होता है। इसकी छाल गहरे भूरे रंग की होती है। इसके पत्ते हाथ हाथ भर लंबे रहते हैं। ये गोल और तीखे नोक वाले होते हैं। इसके फूल सफ़ेद और दुर्गंध युक्त होते हैं। इसका फल गोल और हरा होता है, जैसे कि अमरूद। इसको कुछ लोग जंगली अमरूद के नाम से भी जानते हैं। ये वनस्पति भारतवर्ष में सीलोन और मलयालम प्रायः द्वीपों में ये पैदा होती है। इसकी गुण दोष की बात करें तो आयुर्वेद मतानुसार इसकी छाल चरपरी, गर्म, शुष्क, विषनाशक, कृमिनाशक होती है। ये मंद अंगनी, उदरशूल, सूखी खांसी, मूत्र रोग, बवासीर, श्वेत कुष्ठ, चर्म रोग, मिर्गी की बीमारी में काफ़ी फायदा पहुंचाती है। इसका फल कसेला, काम इच्छा नाशक और कफ नाशक होता है। इसकी फलों का प्रयोग भी ग्रामीण लोग पेचिस, दस्त या डिसेंट्री को रोकने के लिए किया करते हैं। डिसेंट्री रोकने के लिए आप इसके फलों को ले लें और शाम को 1 गिलास पानी में भिगो के रख दें और सुबह उस पानी को छानकर आप पी लेते हैं तो आपके डिसेंट्री या पेचिस में बहुत ही फ़ायदा होता है। आप कह सकते हैं कि एक ही बार में इसका उपयोग करने से डिसेंट्री तुरंत रुक जाती है। इसकी छाल बहुत ही अच्छी स्तंभक औषधि होती है। सूखी खांसी में इसकी छाल की गोली बनाकर आप देते हैं और इसके काढ़े का आप कुल्ला करवाते हैं तो आपको सूखी खांसी में बहुत ही लाभ होता है। इसके फूल सिंध देश में बच्चा पैदा होने पर पौष्टिक वस्तु के रूप में इसको दिया जाता है। बम्बई में इसके फूलों को और इसकी ताज़ी छाल का रस खांसी और जुखाम में दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। मानभूमि के संथल लोग सांप के काटे हुए स्थान पर इसकी ताज़ी छाल को पीसकर लेप करते हैं और इसकी छाल का रस पिला देते हैं। चरक और श्रुष्यता के मतानुसार इसकी छाल अन्य औषधियों के साथ देने से सर्पदंश में काफ़ी लाभ होता है। इसकी छाल विस्फोटक ज्वर में भी बहुत ही उपयोगी मानी जाती है। थाईलैंड में इसके फूल और युवा पत्तियों को सलाद के रूप में प्रयोग किया जाता है और इसका साग बनाकर भी खाया जाता है। हालांकि इसके बीज थोड़े जहरीले माने जाते हैं तो आप इसका प्रयोग सोच समझकर या किसी जानकार व्यक्ति की निगरानी में कर सकते हैं। तो इस कुंभी का प्रयोग आप कौन सी बीमारी में किस प्रकार करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।